Welcome, Rajesh ji. Last deal, the crime thriller is getting launched. इस मौके पर, as the captain of the ship, आप इस प्रोजेक्ट के बारे में क्या शेयर करना चाहेंगे हमसे? Actually, जहाँ तक शेयरिंग की बात है, being a director, I would only say that it's a very interesting crime thriller. And कहानी तो इसलिए नहीं बता सकता बिकॉज आप लोगों को स्क्रीनिंग पे भी आना है. फिल्म ही सस्पेंस होगी, तो आई एम श्योर अभी से सस्पेंस का बिल्ड अप शुरू हो गया है. एंड वी आर इंट्रोड्यूसिंग विद दिस फिल्म, वी हैव अ वेरी गुड टीम ऑफ एंथुसियास्ट प्रोड्यूसर्स एंड एंथुसियास्ट एक्टर्स, एंड वी आर इंट्रोड्यूसिंग सिद्धांत इन दिस फिल्म, हु इज सन ऑफ फेमस पुनीत इस्सर जी. And I am very thankful to Puneet Issar ji to have a trust on me and given me this responsibility to launch him. It's a very big responsibility as a director, and I hope I would be successful in this. Thank you so much. Thank you so much, sir. And main is mauke par hamare writer sir Shri Rajiv Yogendranath ji ko bhi acknowledge karna chahungi. Rajiv ji hain yahan par. ओके एंड वी हैव फाइव प्रोड्यूसर्स, जैसे कहते हैं ना पांच उंगलियां मिलके मुट्ठी बनती है. हाँ, पांडव एंड पांडव. ओके, देयर आर लॉट ऑफ रेफरेंसेस. सो वी हैव फाइव प्रोड्यूसर्स जिन्हें हम यहाँ पर इनवाइट करना चाहेंगे. अर्जुन सिंह, मिस्टर अर्जुन सिंह, मिस्टर रवि सिंह, मिस्टर बॉबी राजपूत, मिस्टर राकेश यादव एंड मिस्टर मनोज कुमार. All the producers, everybody please welcome. Our five producers, our five Pandavs for the last deal who have made this team. And हमारे जो producers हैं उन्होंने अपनी जिंदगी के बहुत सारे साल दिए हैं, उनका भी हम इंतजार कर रहे हैं. And we have our cast here with us, everybody. और इस cast में जैसे कि हमारे director साहब राठी जी ने बताया कि जो surprise element है वो है the launch of Mr. Puneet Issar's son, Siddhant Issar. So I'd like to welcome our hero of the film. Please put your hands together for Siddhant. Welcome, Siddhant. So last deal is riding on your shoulders. Today is like the big day. I'm sure you must be very excited. So please share some of your feelings with us. Actually, I'm very humbled that this is, you know, like my launch movie, because you know, I went for the screen test and someone had shown sir my photograph, and he said it was a very funny photograph. I mean, I have a cigarette in my mouth and I'm posing like this, and he saw it. He's like, call this boy. I gave the screen test and then he liked it a lot. I think I was lucky. He liked my acting, and then he gave me a narration of like a part of the script, और मुझे इतना मज़ा आया सुन के कि I'm like, I have to do this. You know, it's a very author-backed role, very great character. I can't tell you too much about it, but मैं घर गया, I told my dad कि ऐसा ऐसा role, he's like, just jump and do it. So I think I'm very fortunate this whole thing happened, and I would really like to thank sir for this opportunity and the writer sir for writing this role, because जब आप देखेंगे, and I have to of course work hard as an actor to prove myself. I'm sure you all will love this role. Thank you. Thank you. And tayari kya kya karai aapse Rathi ji ne? Aapne khud kya kya tayari ki? Crime thriller hai to action bhi bahut hoga. Yes, actually. So dumbbells and push-ups and everything. Gym to main aise hi karta hi aa raha hu. And in fact, my hair worked for this particular role because he was looking for that kind of a look. So I was lucky. I've kept my hair long because I perform on stage. मतलब पहले से कुछ टेलीपैथी चल रहा था आप लोगों का. कुछ कनेक्शन था. And I've kept my hair long because I perform on stage as Duryodhan. So you know, it just saves time from wearing a wig. But the hair worked, the look worked. Most importantly, sir के साथ मैंने बहुत readings किए हैं. Because ये एक बहुत Mercurian character है. It's not only like filled with one emotion. इसमें बहुत emotions हैं. He's the hero of the film, but he's also got a lot of dark shades to him. I've read with my co-actors once, but I've spent a lot of time reading with sir, and yeah, abhi tayari chal rahi hai abhi bhi.
And we also have our other members of the star cast here with us. I'd like to invite them on stage. I would also like to acknowledge our co-producers, Xavier Anthony and Mr. Anu Jain. Thank you so much for your support. And I'd like to now invite on stage from our star cast, we have with us Amit Pachauri, Suparna Malkar, and Preeti Chaudhary. Please be here with us on stage. Aap sab yahan aa jaiye, sab ek saath, pura cast. And we want all of you to say something about the role or about the project. Jaisa ki aapne ek baat boli, connection. ये कनेक्शन का ही खेल है पूरा का पूरा. और ये जैसे ही मैं राजेश सर से मिला तो वो कनेक्शन फील हुआ मुझे, और इनको भी लगा कि हाँ यही है मेरा. मेरा इसमें नाम डीके है इसमें, और ही इज जैसे पीके थे आप, डीके हैं, ड्रग माफिया, ड्रग लॉर्ड ही इज. तो वो उस तरह का रोल है जो कि मैंने आज तक कभी प्ले नहीं किया. मैंने हमेशा पॉजिटिव और इस तरह के कैरेक्टर्स किए, तो फर्स्ट टाइम आई विल बी डूइंग नेगेटिव कैरेक्टर. एंड सो गुड रेंज फॉर यू एज एन एक्टर टू एक्सप्लोर. आई ऑलवेज लुक फॉर इट कि मतलब कोई अच्छी सी रेंज मिले मुझे, अच्छा कुछ परफॉर्मेंस वाला मिले. Definitely. और सर मुझे बोर्ड पे ले आए. एक्चुअली मुझे बोर्ड पे लाने वाला मेरा दोस्त है अर्जुन, ही इज वन ऑफ द प्रोड्यूसर. तो ही कॉल्ड मी, ही सेड कि करेगा क्या भाई, एक काम है. तो मैंने बोला क्यों नहीं करूँगा, मिलते हैं. तो फिर सर से मिला तो फिर सब क्लियर ही हो गया. पिक्चर इन्होंने पूरा क्लियर कर दिया. कैरेक्टर के बारे में ज़्यादा नहीं बता सकता क्योंकि बहुत ही फाड़ू टाइप का कैरेक्टर है. आई नो, वो आप लोग देखिएगा तब मजा आएगा आप लोगों को. दैट्स राइट. एंड नाउ वी लाइक टू हियर फ्रॉम आवर फीमेल कास्ट. या या प्लीज. आवर हीरोइंस सुपूर्णा. क्या बताऊं मैं, मैंने रियली वांट टू थैंक समवन इन आवर टीम जिनके वजह से मैं राठी सर से मिली हूं. एंड ऑफ कोर्स माय प्रोड्यूसर्स कंसीडरिंग मी टू प्ले दिस कैरेक्टर. हां, और मैंने सर को पूछा था कि व्हाट मेड यू फील के आई कैन प्ले दिस कैरेक्टर. तो दिस इज आल्सो, मतलब सर आई एम राइट, मैंने पूछा था तो सर सेड योर सॉफ्ट लुक. तो द गर्ल शी इज लिटिल सॉफ्ट साइड ऑफ द फीमेल कैरेक्टर, बट ठीक है, मैं ज़्यादा तो बोल नहीं सकती एज दे सेड. तो सब लोग देखिएगा फिल्म, और मेरे लिए ऑफिशियली पहली हिंदी मूवी है, सो आई एम रियली एक्साइटेड. एंड लिटिल, मतलब ये अभी नेचुरल है, ये वो कैरेक्टर वाला वो सॉफ्टनेस हमें देखने को मिल रहा है. ओह गॉड सर, आई एम लिटिल नर्वस ऑफ कोर्स. ये जैसी नेचुरल है वैसा ही कैरेक्टर है एक्चुअली. थैंक यू. एंड वी'd लाइक टू हियर यू एज वेल अबाउट योर लुक. मुझे लग रहा है कि जैसे एंजेलिना जोली का लुक था, यू नो, इन द in the thrillers that she has done. So yeah, we'd love to know from you about the project. Yeah, she is Preeti Chaudhary. Yeah. Yeah. Hi, good evening everyone. Character ke bare mein batana chahungi, it's really challenging for me. Kafi bold hai, aur jisme ki main hu nahi, dikhti hu waisi, par character hai waisa. So mere liye kafi challenging hai. और थैंक्स बोलना चाहूँगी राजेश जी को, अपने प्रोड्यूसर सर अर्जुन जी को. राजेश जी ने मुझे इस फिल्म के लिए चूज़ किया, एंड ये मेरी फर्स्ट फिल्म है. एंड आई एम सो ग्लैड आई एम वर्किंग विद यू सर. थैंक यू, थैंक्स एवरीवन. मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा अबाउट अमित, दैट मेरे फादर हमेशा मुझसे कहते थे कि उनका एक फेसबुक पे फ्रेंड है, इज़ अ वेरी नाइस बॉय, वेरी टैलेंटेड बॉय. And in the past 2-3 times we were supposed to be working on something together, but it didn't happen. Like dad had in mind, he had told me ki ye karenge, but I think this is also destiny that finally hum saath mein kaam kar rahe hain. So I'm really looking forward to working with this whole team. Thank you. And we also have some special guests who have come to give their blessings. Ehsan Qureshi ji is here. Hello sir, welcome. Welcome to the launch of Last Deal. Our special guest, thank you for being here with us.
कुछ काम शुरू हुआ है एंड व्हिच आर द सॉन्ग्स यू आर लुकिंग फॉरवर्ड टू इनकॉर्पोरेट इन द मूवी? वी हैव गॉट 3 सॉन्ग्स इन द फिल्म. एक्चुअली हिंदी फिल्म बगैर गाने के हम सोच भी नहीं सकते हैं. सो वी हैव गॉट 3 सॉन्ग्स इन द फिल्म एंड दे आर सिचुएशनल सॉन्ग्स बिकॉज इट्स अ थ्रिलर. सो आई वुड नॉट लाइक टू स्टॉप माय स्टोरी. सो द सॉन्ग्स गोज विद द स्टोरी विदाउट इंटरप्टिंग द फ्लो ऑफ द फिल्म. And he has composed a very good song for me. Thank you, Mr. Gaur. Thank you so much, sir. So 3 songs, and our one of our heroines wants to say something. Yeah, I want. वो तो आपकी शोभा यहाँ मंच पर आना बनता है. कुछ कहना चाहते हैं लेकिन माइक के बिना नहीं. आप प्लीज जो भी कह रहे हैं माइक पर ही कहिए अभी. क्या कहना चाह रहे थे आप? मैं सोच रहा था सबसे अच्छा पड़ोस किस साइड का है. माशाल्लाह ये पड़ोस अच्छा है. और मैं मुबारकबाद देने आया हूँ पूरी टीम को. जी एक फिल्म बनती है 90 परिवार चलते हैं तो हमारी शुभकामनाएं हैं. इतनी मेहनत से फिल्म बनती है और आप तो हमेशा माशाल्लाह हिंदी भी अच्छा बोलती हैं, उर्दू भी अच्छा बोलती हैं, इंग्लिश भी दिल की बातें अच्छा करती हैं आप. और मेरे बालों पर बहुत कमेंट्स करती हैं. तो ये ओरिजिनल है, विग नहीं है. ये अलग बात है कि मैंने बिग बॉस में काम किया. सुनील पाल का विग है, मेरा विग नहीं है, मेरा ओरिजिनल ही. स्वाति, स्वाति जी को 2 लाइन अपने अंदाज में सुना देता हूँ सर, ताकि आप सबको लगे मैं ओरिजिनली हूँ, क्योंकि आजकल मेरे डुप्लीकेट निपटा के चले जाते हैं. स्वाति जी, स्वाति जी, आपके चेहरे पे हंसी, आंखों में नमी है. आप टाटा का नमक खाएं, आप में आयोडीन की कमी है. थैंक यू वेरी, थैंक यू वेरी. एहसान जी के साथ जब भी हम मंच पर होते हैं तो हमारी ये दोस्ती चलती रहती है, दोस्ती की बातें. फिलहाल वी हैव पेंटर सर हियर विद अस. सर, वी लाइक टू हियर फ्रॉम यू your best wishes for the cast for this project. आपने इतने साल बिताए हैं तो हर बार जब भी आप एक न्यू टैलेंट को लॉन्च होते हुए देखते होंगे तो आपको आपके मन में क्या चलता है? No, it's a, hello, hello everyone. बहुत ही टैलेंटेड बच्चा है हमारा और I am really happy for him because I was looking forward for this day. कि ये लॉन्च होगा इन अ बिग वे और हमारी शुभकामनाएं, हमारा आशीर्वाद इनके साथ है. और इसका बाप तो मेरा भांजा था दुर्योधन और ये अब लॉन्च हो रहा है तो ऑब्वियसली मेरे भांजे का बेटा अगर लॉन्च हो रहा है तो मामा तो बहुत, ग्रैंड मामा बहुत खुश होगा. एंड वी आर डूइंग अ प्ले टुगेदर. हम लोग एक प्ले कर रहे हैं जो इनके पिताश्री ने डायरेक्ट किया है कॉल्ड महाभारत. महाभारत द एपिक टेल. हम लोग अबाउट काफी शोज, 22 शोज हम कर चुके हैं ऑलरेडी दिल्ली एंड जयपुर. और अभी हम बॉम्बे में आ रहे हैं सितंबर में 14-15 को. उसमें मेरे छोटे बच्चे ने इससे बहुत ही अच्छा रोल किया है, छोटे दुर्योधन का. उसके बाद पुनीत जी टेक्स ओवर और जब रिहर्सल ही हो रही थी अबाउट अ ईयर बैक तो मैंने पुनीत को बोला, पुनीत योर सन इज आउटस्टैंडिंग एंड ही डिजर्व्स ऑल द कूडोज एंड ऑल द लक एंड ही डिजर्व्स एवरीथिंग पॉसिबल फ्रॉम दिस इंडस्ट्री. एंड आई थिंक राइटली इनके प्रोड्यूसर बहुत अच्छे हैं. और लास्ट डील इज द नेम ऑफ द फिल्म. आप लोग याद रखिए इसको. आप भरपूर आशीर्वाद दीजिए. And I really, I would appeal to all my bhanja and bhanjis to give him aashirwad. Thank you very much. Thank you so much, sir. And Pavan ji, ek best wish aapki taraf se bhi banta hai, all the way from Delhi. Mera naam Pavan Kaushik hai aur main specially Delhi se aaya hoon. Maine Delhi mein Mahabharat ka manchan dekha tha aur जब मैंने दुर्योधन का प्रारंभ में अभिनय देखा तो मैं स्तब्ध था कि इतना अच्छा अभिनय, कोई नया कलाकार मैं सोच भी नहीं सकता था जितना सिद्धांत ने अच्छा अभिनय वहाँ पे किया था. बाद में पुनीत जी ने किया था, पुनीत जी को सब जानते हैं. गोपी पेंटल जी से अपेक्षित था कि इतना अच्छा अभिनय करेंगे ही करेंगे, लेकिन वास्तव में मेरे पास शब्द नहीं है इनकी प्रशंसा करने के लिए.
सिद्धांत ने इतना अच्छा अभिनय किया था और मेरी शुभकामनाएं सदैव साथ हैं। वास्तव में प्रतिभा संपन्न बच्चा है और उन्नति के सारे योग मुझे दिखाई देते हैं क्योंकि मैं एस्ट्रोलॉजर भी हूँ। थैंक यू वेरी मच सर, आपकी भाषा से ही हम समझ गए थे एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर बहुत लोग आपको अच्छे से जानते हैं। सिद्धांत कुछ कहना चाहते हैं? गोफी अंकल सेड एक्चुअली मेरे लिए बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था उनके साथ वर्क करके। एंड अभी जैसे ये भी है जो वट एवर आई हैव लर्नड वर्किंग विद माई सीनियर्स विद माई फादर गोफी सर सुरेंद्र पाल सर आई थिंक आई एम गोइंग टू पुट इट इन व्हेन आई परफॉर्म हियर। सो यस ये राठी सर मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि फोटोग्राफ देखी आपने सिद्धांत की उन्होंने हमें बताया और किस तरह से आपने ऑडिशन किया उन्हें कैसे परखा उनको कोई डायलॉग दिया आपने फिल्म में से या उनका प्ले ही आपने देखा? नहीं प्ले तो मैंने नहीं देखा लेकिन क्या होता है कि किसी भी फिल्म के अंदर जब हम प्लान करते हैं और करेक्टर्स को एक दिमाग में एक इमेज बनती है तो हमारी तलाश शुरू होती है कि उस इमेज से मिलता जुलता चेहरा सबसे पहले कौन है। क्योंकि मेरे हिसाब से अगर आपको राइट फेस मिल जाता है जो आपने अपनी कल्पना में आपकी कहानी में जो गढ़ा है तो हाफ ऑफ द बैटल इज वॉन। And I have been meeting lot of actors, some of the well-known actors in the industry for this role. But somehow, कहीं ना कहीं एक intuition होता है, it was not clicking. बल्कि कुछ मैं नाम नहीं ले सकता, कुछ artist इस role को इतना मतलब शिद्दत से करना चाहते थे, they have been calling me, known actors. But still, I was not sure कि ये role उनपे फवेगा कि नहीं फवेगा. But when I saw his pictures, then I called him and I met him. मुझे एकदम से एक इंट्यूशन लगा कि यार ही इज द राइट पर्सन फॉर दिस रोल। एंड देन व्हेन आई स्टार्टेड रीडिंग स्क्रिप्ट विद हिम एंड वी हैड सम सेशंस सो द वे ही हैज बीन इन्वॉल्वड इन द फिल्म एंड इन द स्क्रिप्ट एंड इन द रोल बिकॉज इट्स अ वेरी डिफिकल्ट रोल आई विल टेल यू इट्स नॉट अ स्ट्रेट रोल इट हैज गॉट सो मेनी लेयर्स सो मेनी अप्स एंड डाउन्स एंड आई मीन वेरी डिफिकल्ट फॉर अ स्टार्टर ऑन अ स्क्रीन टू से but he took the challenge and he's very enthusiastic about it and he's working very hard and I'm sure you will all see this result. And Siddhant, thank you so much sir for sharing that with us. Siddhant, aap theater background se aate hain, ekdum serious acting background aur ab yahan par to fir dance and wo sab bhi hoga, singing, lip singing, uske liye koi special classes? एक्चुअली उस दिन सर ने मुझे सडनली ड्यूरिंग वन वर्कशॉप बोला कि तुम्हारा एक डांस भी होगा सो आई जस्ट गॉट अ लाइक यू नो बट या दैट विल आल्सो बी अ चैलेंज बिकॉज़ सी आई नो हाउ टू डांस बट ओवरऑल ये जो रोल है इट्स अ वेरी डार्क एंड अ सर्टेन शेडेड रोल आई थिंक दैट्स व्हाट सर टोल्ड मी दैट देयर माइट बी अ सीक्वेंस तो आई विल हैव टू स्पेशली ऑफ कोर्स प्रिपेयर सो यू लुकिंग फॉरवर्ड टू दैट एज़ वेल ऑफ कोर्स आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू इट यस एंड क्योंकि आप ऑलरेडी यू आर अ थिएटर एक्टर तो ऑब्वियसली यू आर ऑलवेज रेडी टू परफॉर्म तो क्या आप अपना कोई फेवरेट डायलॉग हमारे साथ शेयर करना चाहेंगे? It can be from any see it's from my play you know it's in a poetic form. Rani sir आपकी इजाजत हो तो sure why not so in the end like when Duryodhan come he's like मेरे युग को मेरे नाम से आगे जाना जाएगा ये पांडव हुए थे दुर्योधन के युग में इतिहास ये बतलाएगा मीन्स व्हेन इन द एंड एंड देन ही कम्स एज द ओल्डर दुर्योधन सो दिस इज द लास्ट लाइन ऑफ माय ऑफ कोर्स द पोएटिक थिंग सो आई कांट से द होल थिंग हियर बट दैट इज वन थिंग दैट इन द एंड ही बिलीव्ड दैट एंड अगर आप देखें तो हम महाभारत को दुर्योधन की वजह से याद रखते हैं For sure. I think, Rathi ji, what would you like to add to that? Let me tell you one thing. याद आ रहा है जब हम लोग साथ में बैठे थे, बातचीत में he used a word विकार. वाह. मैंने कहा विकार? एक तो बहुत दिनों बाद किसी के मुंह से मैंने शब्द सुना था. बिल्कुल. Because आजकल के जो actors हैं, even जो ADs भी आते हैं, unfortunately, उनकी language बहुत weak होती है, हिंदी भी weak होती है. बल्कि कितने लोग तो हिंदी पढ़ ही नहीं पाते हैं. उनको रोमन में लिख के देना पड़ता है मैंने अपने सारे एक्टर्स से पूछा कि आप लोग हिंदी पढ़ सकते हैं wow. तो सुपूर्णा ने भी कहा प्रीति ने भी कहा एंड इसने भी बताया मुझे कि नहीं सर हम हिंदी पढ़ सकते हैं आई वॉज वेरी हैप्पी कि आप हिंदी फिल्म में काम कर रहे हैं हिंदी डायलॉग्स पढ़ सकते हैं हिंदी स्क्रिप्ट में लिखे हुए तो विकार शब्द इसके मुँह से जब मुझे सुनाई आया तो मैंने कहा इतनी अच्छी हिंदी कैसे है तुम्हारी तो ही सेड बिकॉज ऑफ द प्ले ही हैज बीन डूइंग एंड ही हैज ऑल्सो लर्नड उर्दू यस because I was training with Nadira Zaheer Babbar ma'am earlier wow.
इन एकजुट, तो वो भी एक बैकग्राउंड है तो इसके लिए. Very nice to know about the language and he's keen about it. Wow, wonderful. तो सर्वगुण संपन्न हीरो आपको मिले जिनमें कोई भी विकार नहीं है. एंड शी नोज व्हाट विकार मींस. हाँ, थैंकफुली आई नो. तो सर ये बताएं कि शूटिंग की तैयारी कब है, कहाँ कहाँ शूटिंग के लिए ले जा रहे हैं आप कास्ट को, क्या क्या प्लानिंग है, किस तरीके से शेड्यूल बना है और कब हम रिलीज को एक्सपेक्ट कर सकते हैं? वी आर प्लानिंग द रिलीज इन जनवरी 2020 एंड वी आर स्टार्टिंग द शूट फ्रॉम 19th ऑफ दिस मंथ एंड मोस्ट ऑफ द पार्ट विल बी शॉट इन बॉम्बे बिकॉज इट इज अ बॉम्बे बेस्ड स्टोरी एंड अ पार्ट ऑफ द फिल्म विल बी शॉट इन गोवा ऑल्सो. दैट विल बी द लास्ट शेड्यूल. थैंक यू. थैंक यू सो मच सर. एंड रिलीज कब हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं? जनवरी. सो ऑल द बेस्ट फॉर दैट. हम पुनीत सर का वेट कर रहे हैं बिकॉज हम चाहते हैं कि जो क्लैप है वो उनके हाथ से हो और जैसे ही वो क्लैप करते हैं हम मीडिया के लिए फ्लोर ओपन करेंगे. तब तक अगर कुछ फोटोग्राफ्स आप चाहते हैं तो आप कास्ट के साथ ले सकते हैं. तो ही इज जस्ट अबाउट टू बी हियर विद अस. और हमारे प्रोड्यूसर्स बहुत चुप चुप हैं. हम चाहते हैं कि आप भी हमारे साथ शेयर करें आपका एक्सपीरियंस, आपने इतने सालों में इंडस्ट्री में काम करने के बाद ये स्क्रिप्ट सिलेक्ट की प्रोड्यूस करने के लिए, तो कुछ तो खास बात रही होगी. गुड इवनिंग एवरीवन. पहले तो मैं अपने सारे पार्टनर्स को थैंक यू बोलना चाहूँगा कि एक दूसरे को भरोसा किया और एक कदम आगे बढ़ाया. अर्जुन भाई, राकेश भाई, बॉबी जी, हम मनोज जी, सारे पार्टनर्स को. और कॉन्सेप्ट जो फाइनल किया था अर्जुन भाई ने पहले से पूरा सब कुछ प्लान करके रखा हुआ था. और बाकी के बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, आशीर्वाद चाहिए. आशीर्वाद दीजिए, सपोर्ट कीजिए. हम लोगों ने एक कदम आगे बढ़ाया है. बस थैंक यू. तो ये जो नाम है लास्ट डील, जो नाम मतलब क्योंकि फिल्म का टाइटल बहुत इम्पोर्टेंट होता है बिकॉज उसमें बहुत कैची फ्रेज होना चाहिए, तो ये नाम कैसे डिसाइड किया सर? राठी सर, ये सारा क्रेडिट राठी सर को ही जाता है, वही बताएंगे. ये वैसे आपने सही कहा कि किसी भी फिल्म का टाइटल डिसाइड करना बड़ा मुश्किल होता है और हम लोग भी इस मुश्किल से बहुत गुजरे हैं. तो पहले कुछ और टाइटल्स थे, फिर लास्ट में ऐसा कुछ. और हमारे यहाँ मजेदार बात ये होती है कि हम जो भी अच्छा टाइटल दिमाग में आता है और एसोसिएशन में जाते हैं तो पता चला वो उसके पास है, वो उसके पास है, वो उसके पास है. भले वो 6 साल से टाइटल वो रिन्यू करवा रहे हैं, फिल्म नहीं बन रही है, बट वो किसी न किसी के पास है. उस चक्कर में आपको हर बार सोचना पड़ता है, फिर कुछ और सोचो, कुछ और सोचो. तो दिस वॉज द लास्ट. तो कितने लगभग कितने टाइटल्स की स्क्रीनिंग के बाद ये टाइटल फाइनल हुआ होगा आपको? कम से कम 5-6 टाइटल्स. माय गॉड. और जो That's so right. At last we found this title, Last Deal. And that's a very interesting title, I must say. And Arjun ji, aapki bahut tareef ho rahi hai. Aap bas khade khade mand mand muskura rahe hain man hi man mein. To please ye man man mein jo muskurahat hai, please hamare sath share kijiye. Aapke to I think maximum friends ko aapne on board lekar aaye hain. To aapke liye ye story ki journey kaisi thi? अगर बात करूँ स्टोरी की तो इसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है. एक दिन मैं और राठी जी एक कॉफ़ी डे में बैठे हुए थे एंड वहाँ पे डिस्कशन चल रही थी कि यार एक फिल्म तो अब बनानी है. तो ठीक है यार, फिल्म तो बनानी है, ऑलरेडी इतने साल हमने इंडस्ट्री में निकाला है, तो स्टोरी क्या पिक की जाए. तो उन्होंने एक स्टोरी सुनाई. वो स्टोरी सुनने के बाद यस, ये बहुत अच्छी स्टोरी है, हम ये करेंगे. अब इस स्टोरी के लिए सबसे बड़ी फाइट हमारी स्टार्ट हुई कास्ट. पता नहीं, आई थिंक 3 or 4 months हमने इस पर सिर्फ कास्टिंग की है. एवरी वीक राठी जी एक शॉर्ट लिस्ट करते थे लड़कियों के लिए, ये लड़की. कभी मैं करता था कि ये लड़की होंगे, ये लड़के होंगे. फिर हम जब उनको कॉल करना था, हमें बुलाना था लुक टेस्ट के लिए, फिर हम बैठते थे, नहीं सर जो हमने स्टोरी सुनी है ना उसके लिए ये लड़की फिट नहीं है, ये लड़का फिट नहीं है, कुछ अलग चाहिए, कुछ अलग चाहिए. अचानक ऐसे करते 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 एक दिन राठी सर का एक मैसेज आता है, अर्जुन मैं एक इवेंट एक पार्टी में था एंड ये वो गर्ल है, हाउ इज सी? मैं कहा सर अभी के अभी बुलाओ. बिल्कुल एकदम फिल्मी हो गया है, तो मतलब हर जगह हंट
चालू था लव वेयर एवर यू आर गोइंग कॉफी शॉप से लेकर पार्टी तक और ये फैक्ट है जितने भी हमने ऑडिशंस लिए जो भी हमने देखा उसमें हमें मेरी फिल्म के अकॉर्डिंग जो हमने विजुअल हमने देखा है वो चीज हमें नहीं मिला बट ऑल आर 4 and 5 नो ऑडिशन डायरेक्ट सिलेक्शन बिकॉज़ होता है ना कि एक बार देखा एक बात हुई और मजा आ गया यार यही तो चाहिए था मुझे वेरी नाइस तो इस तरीके से हमारी कास्टिंग क्लोज हुई देन अब हम लोग फ्लोर पे जा रहे हैं काफी सारी मुश्किलें भी आई हैं हमारे पास बट नाउ वी आर परफेक्टली ओके ग्रेट एंड स्पेशली इस चीज को आगे बढ़ाने में हमारे वन क्लिक जो यहां पे मिसिंग है मिस्टर राकेश भाई अगर आप हो तो प्लीज कम ऑन स्टेज उन्होंने बहुत ज्यादा हमें सपोर्ट किया है जो यहां तक उन्होंने पहुंचाया है एंड उसके बाद हमारे सेकंड हमारे जो पिलर हैं जिनकी वजह से हम लोग आज यहां पे खड़े हैं वो है हमारे राठी साहब इन्होंने भी बहुत सपोर्ट किया हमें इसके बाद जो हमारे थर्ड पिलर हैं वो है हमारे मिस्टर एंथोनी इज अ को प्रोड्यूसर इन्होंने भी अभी बहुत सपोर्ट किया है अगर ये नहीं होते तो शायद हम इतने आगे तक नहीं सोच रहे होते तो मैं भी चाहूंगा मिस्टर एंथोनी से कि वो भी कुछ दो वर्ड बोले इस फिल्म के लिए बिल्कुल सर प्लीज आई वुड लव टू हियर फ्रॉम यू आई एम नॉट फ्रॉम द फिल्मी बैकग्राउंड बट आई एंजॉयिंग वर्किंग विद दिस टीम एंड इट्स ब्यूटीफुल दैट आई मेट अर्जुन थ्रू माय वन ऑफ माय कलीग्स विद हुम आई हैड मेड अ मूवी बिफोर एंड आई थैंक दिस This is the best setup. He was proposing me a lot of projects, but this is the best setup I have ever come across. And I feel these people are all professional. And I thank all these my co-producers for giving me the chance to become producer in this movie. Thank you. Thank you, sir. Everybody, put your hands together for Mr. Praneet Sir. थैंक यू सर वी वर वेटिंग फॉर यू बहुत ही बेसब्री से हमें आपका इंतज़ार था हमने इतनी सारी बातें की फिल्म को लेकर प्रोजेक्ट को लेकर एंड अब हम आपसे भी सुनना चाहेंगे कि क्योंकि हमें सिद्धांत ने ये कहानी बताई कि उन्होंने नरेशन सुन के वो जब आपके पास गए उन्होंने आपको आइडिया बताया तो आपने भी एकदम झटपट हाँ कह दिया कि बस डोंट वेट अनदर मोमेंट तो आपको ऐसा क्या लगा उस स्टोरी में और सिद्धांत के इस डेब्यू को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे नमस्कार एक बार नमस्कार के लिए तालियां हो जाए फ्रॉम दिस बेस वॉइस अमेजिंग जी मैं ये कहना चाहूंगा सब पहले तो हमारे जो प्रोड्यूसर्स हैं प्लस जो डायरेक्टर हैं राजेश जी सबको शुभकामनाएं देना चाहूंगा बधाई देना चाहूंगा और जब सिद्धांत ने मुझसे आके कहा कि पुनी के डैड मैं एक फिल्म के ऑडिशन के लिए गया था मैं करके आया हूँ और मैंने नरेशन सुनी मुझे बहुत अच्छा लगा तो एक एज एक पिता होने के नाते डेफिनेटली एक बहुत ही खुशी महसूस होती है कि सबसे ज़्यादा खुशी मुझे इस बात की हुई कि इसने अपने दम पर अपने बल पर खुद गया ऑडिशन दिया और जाके खुद ये मेहनत करके आया है सो दैट वाज ये मेरे लिए बहुत ही एक टचिंग मोमेंट था और तो मैंने कहा कि बेटा गॉड ब्लेस यू आप 5 साल से थिएटर कर रहे हो यू आर डूइंग थिएटर विद मी बाहर भी आप कर रहे हो और आपको ये अगर अपने बलबूते पे आपने ऑडिशन देने के बाद आपको सिलेक्ट किया गया है दैट मींस यू हैव अराइव्ड और ईश्वर आपको शुभकामनाएं दे भगवान करे आप बहुत तरक्की करें सो आई वाज वेरी हैप्पी फिर उन्होंने जो मुझे आइडिया सुना है मुझे लगा ये क्राइम थ्रिलर जॉनर है और ये करना चाहिए और प्लस एबल हैंड्स के हाथ में है राजेश जी को कौन नहीं जानता तो बढ़िया इन्होंने काम अवार्ड विनिंग फिल्म बनाई है तो ही इज़ अ मतलब ना कहते हैं एकदम ही सीजनड डायरेक्टर हैं काम कर चुके हैं तो विश देम ऑल द बेस्ट तो इसी के साथ इतने सारे बेस्ट विशेस अब इकट्ठा हो गए हैं तो एकदम धमाकेदार शुरुआत होने वाली है राठी सर मैं चाहूंगी कि आप अपने हाथ से ये क्लैप पुनीत सर को दें और पुनीत सर आप क्लैप करके शुरुआत करें लॉन्च की और इस ऑफिशियल अनाउंसमेंट की फॉर लास्ट डील राठी सर The cast, the producers, Shri Gabhan Productions LLP and ABA Films and Entertainment presents Last Deal, directed by Rajesh K. Rathi. Written by Rajiv Yogendranath and our outdoor media partner, Yogesh Lakhani Ji is also here.
मैं उन्हें स्टेज पर आमंत्रित करना चाहूंगी. योगेश जी आप प्लीज मंच पर पधारें. डॉक्टर योगेश लखानी फ्रॉम ब्राइट आउटडोर्स. Best wishes to our amazing team, our producers, co-producers, our star cast. बहुत बहुत धन्यवाद हमारे guests का जो यहाँ आए हैं अपने best wishes के लिए. Everyone, this is the official launch of Last Deal starring Mr. Puneet Issar's son, Siddhant Issar, in the leading role, the main protagonist, with our star cast, Amit Pachauri, Suparna, and Preeti Chaudhary. अभी और भी हमारे गेस्ट्स हमारे बीच आ रहे हैं जिनके नाम आप सबको पहुंचे हुए हैं वो भी आ रहे हैं तो आप सब यहीं हमारे साथ बने रहें फॉर दोज फोटोग्राफ्स एंड अपॉर्चुनिटीज टू स्पीक टू देम टू गेट देयर बाइट्स ऑन द लॉन्च ऑफ लास्ट डील. Thank you.
ऐसा आज के दिन बहुत ही बड़ा दिन है आपके लिए, आपके सुपुत्र का लॉन्च अनाउंसमेंट हो गया है, पहली डेब्यू मूवी, ऐसा फादर कितने एक्साइटेड और कितना नर्वस जी? पहली बात है कि मैं नर्वस तो बिल्कुल नहीं हूँ। यस, एक एक्साइटमेंट अवश्य है, वो होनी भी चाहिए। एक पिता के लिए इससे बड़े फक्र की बात क्या हो सकती है, गर्व की बात क्या हो सकती है कि उसका जो सुपुत्र है, उसका बेटा जो है, वो आज उसका लॉन्च डे है। फिल्म भी इंडस्ट्री में, फिल्म जगत में वो अपना पहला कदम रख रहा है, तो बहुत ही मैं कहे तो भावात्मक हो चुका हूँ। मेरा एक इमोशनल फीलिंग है, तो बहुत ही अच्छी फीलिंग है। और सबसे खुशी की बात यह है कि उसने अपने बलबूते पे खुद जाके स्ट्रगल करके ऑडिशन दे के, लोग पता नहीं कितने बच्चों ने ऑडिशन दिया, उसमें से उसने प्रोड्यूसर, डायरेक्टर्स, मेकर्स को इम्प्रेस किया और उसे ये फिल्म मिली है। जी हाँ जी जी हाँ जी डेफिनेटली। बिकॉज देखिए, सबसे पहली बात जो मैंने अपने बेटे को ये बताई है कि हमारी इंडस्ट्री में इंसान अच्छा होना बहुत ही आवश्यक है। इंसान का जो नेचर है, जो इंसान सब सर्वप्रथम आपको अच्छा इंसान बनना है, तो वो तो घर के जो हमारे घर की हमारी मेरी जो पत्नी धर्म पत्नी है, जो सिद्धांत की मम्मी है, ये तो घर में जो हम संस्कार देते हैं बच्चों को उसमें है। लेकिन मेरे इंडस्ट्री में कदम रखने से पहले से कहा, बेटा आप इस लाइन में आना चाहते हो, हमारी लाइन में एक ना कमज़ोर आदमी वैसे चल जाएगा, लेकिन एक अच्छा कलाकार होने से ज़्यादा जो ज़्यादा आवश्यक चीज़ है वो है कि यू हैव टू बी अ गुड ह्यूमन बीइंग, बी पोलाइट, यू हैव टू विनम्र रहना बहुत ही ज़रूरी है, सर झुका हुआ होना चाहिए। वो कहते हैं ना, जब पेड़ को फल ज़्यादा लगते हैं तो झुक जाता है, तो ये बहुत ही आवश्यक है हमारी लाइन में, क्योंकि आप कल पता नहीं कब आपका बुरा वक्त आए, कब आपका अच्छा वक्त आए। और आज मैं इंडस्ट्री में तकरीबन नाना करते 40 सालों से हूँ, तो ये ईश्वर ने मुझे ये सौभाग्य दिया मैं इस इंडस्ट्री में, और इस इंडस्ट्री ने मुझे अपनाया और मुझे इतना काम दिया। तो ये जो काम है, आदमी कहते ना, आदमी का अगर कैरेक्टर चेंज हो जाए या आदमी का नेचर चेंज हो जाए तो फिर इंडस्ट्री उसको बर्दाश्त नहीं करती, उसको खड़ा नहीं करती। तो जो मेरे जो इस इंडस्ट्री में इतने सालों से ज़िंदा रहने का जो गुरु मंत्र यही था कि यू हैव टू बी अ गुड ह्यूमन बींग फर्स्ट। और जो दूसरा मैंने उससे जो बात की, मेरा बेटा, हार्ड वर्क नेवर गोज अ फेल, हार्ड वर्क नेवर गोज अ वेस्ट। तो बेटा जो भी काम मिले उसको बिल्कुल तन मन धन लगा के 100 नहीं 200 नहीं 1000% करो। फल की इच्छा मत करो, छोड़ दो ईश्वर में, वो कल क्या होगा कल किसी को नहीं पता। आप आज में जियो, अपना जो है काम वो पूरी मेहनत से करो, कल तुमको ये ना लगे कि मलाल ना हो कि भाई मैंने ये काम किया यार, काश मैं वो मैं कर लेता यार, मैंने उतनी मेहनत नहीं की। तो बेटे पूरी मेहनत करो। ही इज अ ट्रेंड एक्टर, उसने स्पीच डिक्शन तकरीबन 3 साल मेरे साथ उसने उस पर काम किया, फिर ये नादिरा जहीर बब्बर जी के साथ था, उनका थिएटर एक जुट में था, वो थिएटर करता रहा, बैक स्टेज किया, फ्रंट स्टेज किया, थिएटर किया। फिर मैं प्ले भी बनाता हूँ, मैंने एक हिंदी नाटक बनाया है जिसका आजकल मंचन चल रहा है, महाभारत एन एपिक टेल, जिसको लिखा मैंने और सिद्धांत ने मिलकर लिखा है, उसकी राइटिंग भी स्क्रीन पे पूरा सिद्धांत ने और मैंने किया है, विच आई रिटन आई हैव डायरेक्टेड। एंड उसमें जो जूनियर दुर्योधन का जो पात्र था, एक जो बालावस्था का जो गुरुकुल का जो दुर्योधन था, तो आई वॉन्टेड समबडी टू प्ले दैट। तो मैंने उससे कहा कि सिद्धांत आप करना चाहेंगे, तो यस डैड मैं ज़रूर करूँगा। तो ही एक्सेप्टेड दैट चैलेंज, ही प्रिपेयर्ड फॉर एंड ही इज डूइंग इट। और उसका हम मंचन, उसका लॉन्च हम मुंबई में करने जा रहे हैं, दैट्स अ सिल्वर जुबली शो। हमारे 25 शोज 5-6 महीने के अंदर हो चुके हैं। सो 14th September नेहरू में कर रहे हैं और 15th September हम 2 शोज सेंट एंड्रूज में कर रहे हैं, तो उसमें आप सिद्धांत को देखेंगे। तो इट्स अ वेरी प्राउड मोमेंट फॉर मी एंड आई विश ऑल द बेस्ट टू द डायरेक्टर राजेश राठी जी, वो हैं जो प्रोड्यूसर्स हैं, 5 प्रोड्यूसर्स मिलकर ये फिल्म बना रहे हैं। इट्स अ गुड थिंग, ये वे एक्सपर्ट लोग हैं, बहुत प्रोडक्शन में काम कर चुके हैं, सो दे नो देयर जॉब, ही इज इन केपेबल हैंड्स, ही हैज गॉन हर्ड द स्क्रिप्ट वंस, आई सेड व्हाट डू योर, डोंट गो अकॉर्डिंग टू माई गट। आप एज एन एक्टर, आपने जाके स्क्रिप्ट सुनी, आपको अगर दिल को अच्छी लगती है करो, that's what he's doing it and that's what this film is happening. Puri ji, I would like to ask you one question. Haan ji. Aap almost 40 saal se jo jaisa aapne bataya takriban is saal se industry mein hai, mera question thoda sa hatke hai par bahut zaruri hai. Haan ji. Jo current tension hai India aur Pakistan ke beech mein, uske baad aaj Pakistan ne
जो है सीरीज बैन कर दी है इंडिया के, और आर्टिस्ट ऑलरेडी बैन थे, एडवर्टीजमेंट्स जो सर्फ एक्सेल वगैरह चलते थे वो भी बैन कर दिए. एक एक्टर होने के नाते जो हम जो बॉयकॉट पाकिस्तान का एक स्लोगन लेके घूमते हैं उसके बारे में आप कहें. देखिए, सबसे पहली बात तो वी मस्ट अंडरस्टैंड, हम एक्टर बाद में हैं, पहले हम हिंदुस्तानी हैं. क्या हम इस देश के नागरिक नहीं हैं? तो क्या हमारे इस देश के प्रति कोई फर्ज नहीं बनता? अब वो हमको बार बार 1947 में उन्होंने कबायली का एग्रेशन किया, उन्होंने हिंदुस्तान ने कभी आक्रमण पहले नहीं किया, 47 में उन्होंने किया, कश्मीर एग्रेशन किया, फिर 62 के बाद में 65 और तब उनके उन्होंने किया, फिर 71 वॉर में किया, फिर कारगिल में किया. बार बार वो हमारे पे, नॉट ओनली दैट, दे बीन डूइंग, हैविंग अ, पाकिस्तान हैज बीन डूइंग अ प्रॉक्सी वॉर विद इंडिया फॉर द पास्ट 30-40 इयर्स, बिकॉज़ दे नो दे कैन नॉट डिफीट अस इन एक्चुअल वॉरफेयर, वी आर टू स्ट्रांग फॉर देम. बट वो करे जा रहे हैं कि पंजाब को तोड़ो, पंजाब की युवा पीढ़ी को तोड़ो, ड्रग्स के थ्रू, फिर इंसर्जेंसी के थ्रू, ड्रग्स के थ्रू, वो तो करे जा रहे हैं. आपको कश्मीर में, जेके में, आप जो हमारे वारदात देखते हैं, जो कसब ने आके बम्बई में क्या किया, दे टेररिस्ट अटैक कर रहे, वो तो करे जा रहे हैं. हम क्या करें? हमसे केवल कैंडल मार्च कर रहे हैं क्यों? तो हर हम पहले हमें हिंदुस्तानी होना है भाई. जो वाजपेयी जी तो बस यात्रा लेकर गए थे, उसके बाद उन्होंने कारगिल किया, तब क्यों नहीं? मतलब कि हम सिर्फ हम ही ने, ये हमारा ही दायित्व है कि हम कैंडल मार्च करेंगे, हम दोस्ती का हाथ बढ़ाएंगे. उन्होंने तो नहीं बढ़ाया. तो राबाई बालाकोट में क्या हुआ, पुलवामा में क्या हुआ? तो जब वो करते, तो भाई मैं समझता हूँ कि उनको उन्हीं की भाषा में समझाना चाहिए. बहुत सही हुआ है. अब कश्मीर का इश्यू आप ले लीजिए, व्हाट अबाउट पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर, उसकी बात क्यों नहीं करते? जो जगह उन्होंने हड़पी हुई है, वहाँ भी, वहाँ के भी कश्मीरी उनको नहीं चाहते. ये हिंदुस्तान का हिस्सा है, इट वॉज अ टेम्पररी अरेंजमेंट, वी हैव जस्ट गॉट इट बैक. इसमें तो सब नागरिकों को खुश होना चाहिए, सब हिंदुस्तानी को खुश होना चाहिए. जो किया हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बहुत सही किया है. जो बॉयकॉट हम लोग, बिल्कुल क्यों नहीं भाई. पहले तो बॉयकॉट आप देखिए उन्होंने शुरू किया है, जब उन्होंने किया गलत, जो किया हम क्यों करें भाई? जो हमारे देश में आतंक फैला रहा है, जो हमारे देश की आर्थिक स्थिति को भड़का रहा है, जो हमारे यहाँ पे अराजकता फैला रहा है, हम क्यों बात करें उनसे यार? आप एक घर में रहते हैं, आपके नेबर्स हैं, अगर नेबर बार बार आपके साथ बदतमीजी कर रहा है, बार बार आपको तंग कर रहा है, आपके उनसे दोस्ती करते जाएंगे? नहीं करेंगे. ये इट इज अ मस्ट, इट्स अ हाई टाइम वी मस्ट पुट कॉल अ स्पेड, वी मस्ट डू दैट. थैंक यू. कितने एक्साइटेड है.
जी बहुत एक्साइटेड हूँ और अपने आप को मैं बहुत एक्साइटेड हूँ और अपने आप को फॉर्चुनेट समझता हूँ कि इतनी अच्छी अपॉर्चुनिटी मुझे मिली है एंड आई वुड लाइक टू थैंक माई डायरेक्टर जी। ऑडिशन लेने गए तो उसके पहले कुछ बातें की थी जी? एक्चुअली नहीं की थी, उनको काफ़ी सरप्राइज लगा क्योंकि मेरी फ़ोटो देखी सर ने, बुला लिया, मैं गया ऑडिशन दिया, सर को पसंद आया, जैसे कि मैंने कहा रीडिंग मुझे पसंद आई, मैंने डैड से कहा तो वो बहुत खुश हो गए। उन्होंने कहा कि तूने अपने आप ऑडिशन दिया एंड यू नो जनरली होता है कि किसी से रिकमेंडेशन लो, कुछ नहीं था, अपने आप ही चीज़ आई, तो ही वॉज वेरी हैप्पी, बहुत खुश थे। उसके बाद क्या रिएक्शन था उनका? मैंने उनको थोड़ा कुछ सीन सुनाए मैंने, तो वो बहुत खुश हो गए, उन्होंने कहा कि नहीं ये करो एंड ही वॉज वेरी हैप्पी। उन्होंने मेरी मॉम से कहा, फिर सब हम सब साथ में, यू वेरी लाइक इट वॉज अ गुड मोमेंट फॉर ऑल ऑफ अस एज अ फैमिली, सब खुश थे एंड यस। क्या किस तरह से फिल्म मिली आपको, क्या था? मैंने एक शॉर्ट फिल्म किया था, उनके एडिटर मुझे राठी सर से मिलाया था, तो राठी सर मुझे जिस दिन मैं आई, हाँ जी हाँ, तो मैं जिस दिन राठी सर से मिलने आई थी, राठी सर ने मुझे कहानी सुनाया, तो कहानी सुनाते वक्त उन्होंने पढ़ लिया था कि आई कैन प्ले दिस रोल, सो दैट वे आई गॉट द मूवी। ऑब्वियसली मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, मेरी पहली फिल्म है और मैं यहाँ पाँच से छः साल हो गए हैं तब से काम कर रही हूँ, कुछ काम किया लाइक कुछ वीडियोज़ किए हैं, पंजाब में काफ़ी काम करती हूँ और बिकॉज ऑफ सर आई एम हियर, राजेश राठी। वो जो सर ने बताया था, अर्जुन सर ने जो स्टोरी बताई थी कि एक क्लब में मिले, ये मिले, एक इवेंट था, मुश्किल मूवी रिलीज़ हुई थी अभी, तो वहाँ पे मैं गई और सर वहाँ पे थे अपनी वाइफ के साथ, मैम वॉज देयर, सो उन्होंने देखा एक लड़की आई है कोई अच्छी दिख रही है, तो मेरे पास आए कि आई यू मॉडल, कही सर एक्टिंग कर लो, मैंने कही सर तो बोलते हैं कि कल आइए ऑफिस में, गई ऑडिशन लिया, उनको अच्छा लगा, इतनी अच्छी तो एक्ट्रेस हूँ नहीं बट उनको अच्छा लगा, मे बी मेरी किस्मत अच्छी थी, सो लाइक बोला ना फिल्मों में होता है उस टाइप से, आई वॉज रियली शॉक्ड कि या सच आई एम डूइंग फिल्म, सो रियली आई एम सो एक्साइटेड, आई एम सो ग्लैड रियली एंड थैंक्स सबके लिए, और अब सबका प्यार मिलेगा और अच्छा अच्छा सब होता रहेगा। ओके सर, आपसे जानना चाहूँगा कि आपके पिताजी को बहुत ही उम्मीद है आपसे, आप बहुत ही कॉन्फिडेंट हैं, आप कितने कॉन्फिडेंट हैं और कितना मुश्किल था आपको ये मूवी मिलती है? जी देखिए, मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ क्योंकि मुझे स्क्रिप्ट में पूरा कॉन्फिडेंस है, ऑनेस्टली आई मीन जब जो ऐसे जो सीन्स जो लिखे गए हैं, एक्टर इज़ ओनली एज गुड एज द स्क्रिप्ट, जो सीन्स लिखे गए हैं मुझे पता है ये करने में मुझे मज़ा आएगा और देखने में ऑडियंस को मज़ा आएगा एंड ऑफ कोर्स बस तो यही जी। ओके सर, आपसे जानना चाहूँगा, आज पूरा शॉट था, कितने एक्साइट और कहाँ था शूट, कहाँ कैसे सब लोग ऑन बोर्ड आए, पहले तो वो जानना चाहिए। ऑन बोर्ड सब लोग आए और एक कहावत है, दाने दाने पे लिखा है खाने वाले का नाम, तो एक जो फिल्म बनती है उसके पीछे बहुत कुछ कॉस्मेटिक एनर्जीज वर्क करती है, तो हर एक की किस्मत में होता है कि उसे वही काम करना है, तो मेरे जितने भी एक्टर्स हैं, मैंने बहुत ऑडिशन लिए, 2 महीने तक लिए, जितने ऑडिशन लिए उनमें से कोई भी सिलेक्ट नहीं हुआ, ये किस्मत की बात थी, बाई चांस इससे में मिला एक पार्टी में, ये सिलेक्ट हो गई, सिद्धांत से अचानक मिला वो सिलेक्ट हो गया, और उसी तरह से सुपूर्णा भी ऐसे ही मिली, तो अमित भी मिले एक्सीडेंटली मिले, तो ये जितने भी मेरे स्टार्स हैं इस फिल्म के वो मुझे एक्सीडेंटली मिले, प्रयास करने पर नहीं मिले, मतलब इनकी किस्मत में ये फिल्म थी, मेरी किस्मत में ये लोग। और सर को मैंने नंबर दिया था बिकॉज मैम साथ थी, तो मुझे लगा कि हाँ जेन्युइन है तो नंबर दे देना चाहिए, कई बार ऐसा होता है ना कि आपसे नंबर लेते हैं आप बिलीव नहीं कर पाते, लड़कियां नंबर नहीं देती इजीली, मैम थी उनके वजह से आज मैं यहाँ पे हूँ, थैंक यू मैम एंड थैंक यू सर। मैं बहुत खुश हूँ इस रोल से क्योंकि मैं पहली बार एक आउट एंड आउट नेगेटिव रोल कर रहा हूँ, मैंने आज तक नहीं किया है, सारे बहुत सारे पॉजिटिव रोल्स किए हुए हैं और मैं जानता हूँ कि मैं नेगेटिव बहुत अच्छा कर सकता हूँ मैं, और जिस तरह से राजेश सर ने मुझे पूरा इस रोल के बारे में बताया है, मैं सच बोल रहा हूँ, ये तो सभी बोलते हैं एक्साइटेड, लेकिन एक्चुअली मैं मतलब मेरे अंदर मतलब गूज़बम्स टाइप के हैं कि मतलब मैं कब कैमरे के सामने जाऊँ और कब मैं परफॉर्म करूँ, मतलब समझ रहे हो, पूरा अंदर मैंने घुसेड़ लिया उस कैरेक्टर को,
तो इस तरह से इन्होंने एक्सप्लेन किया है मुझे, तो बस मैं इंतज़ार करूँगा कि कब ये एक्शन बोलें और कब मैं स्टार्ट हूँ, मैं उसका इंतजार कर रहा हूँ बस। एक्शन बोलेंगे तो मैं कट नहीं बोलूँगा, क्योंकि इतना अच्छा परफॉर्मेंस होगा आई एम श्योर कि मन करेगा देखता ही रहूँ देखता ही रहूँ। और ये मेरी प्रिविलेज है कि मैं राजेश सर जैसे डायरेक्टर के साथ काम कर रहा हूँ, क्योंकि इन्होंने बहुत बड़े बड़े कलाकारों के साथ काम किया है। हम लोग इनके आगे कुछ भी नहीं है, सच बता रहा हूँ, मैं दिल से बोल रहा हूँ। ये बहुत ही डाउन टू अर्थ इंसान है, तो वो जो चीज़ है ना वो एक्चुअली हमारे ऊपर भी रिफ्लेक्ट होगी। जो इनकी हम्बलनेस है वो आपको कैमरे में दिखाई देगी जब हम लोग परफॉर्म करेंगे, आप देखिएगा। थैंक यू। फर्स्ट तो आई प्राउड दैट कि मैं राठी साहब के साथ काम कर रहा हूँ। इस फिल्म में मैं एक डॉक्टर का करेक्टर कर रहा हूँ और एक कॉमेडियन डॉक्टर है, अच्छा डॉक्टर है, अच्छा करेक्टर है, बस अभी फ़िलहाल इतना ही जानकारी है मुझे। और ये फिल्म में जो ग्रुप के लोग हैं वो बहुत अच्छे हैं और राठी साहब तो बिल्कुल, मतलब मुझे प्राउड है कि मैं उनके साथ काम कर रहा हूँ, बस इतना ही कहना चाहूँगा। और फिल्म की सारी टीम इतनी अच्छी है कि हम आई होप दैट कि फिल्म हिट या सुपर हिट हो। थैंक यू। बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा हम हैप्पी हैं अभी कि जो हम पिछले 7-8 महीने से मेहनत कर रहे थे अब जा कर के वो रंग लाई है और हम यहाँ तक पहुँचे हैं। और आप लोग की दुआ रही, पब्लिक की दुआ रही, तो और भी आगे पहुँचेंगे। अभी तो हम एक फिल्म कर रहे हैं, बाकी प्लानिंग अभी और भी है हमारी कि 2 से 3 फिल्म हम इसी ईयर में और अनाउंस करें। इस फिल्म पे 7 महीने से मेहनत किया, उससे पहले से भी मेहनत कर रहे थे एज ए प्रोड्यूसर आगे बढ़ने के लिए। सारे पार्टनर्स ने मिलकर के आगे बढ़ने का एक प्लानिंग की है। आप सब लोगों का सपोर्ट चाहिए। थैंक यू वेरी मच, सपोर्ट और आशीर्वाद दो। मुझे बहुत खुशी हो रही है कि हमारा लड़का यहाँ तक पहुँच गया और ये कर रहा है। बहुत मेहनत किया उसने और एक अपना बैनर लेकर के चल रहा है, तो मुझे तो और बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। और आई एम वेरी हैप्पी दैट माई ब्रदर इज अचीव दिस मच ऑफ टारगेट इन दिस एज, सो आई एम वेरी ग्लैड टू से दैट दिस इज माय ब्रदर। नहीं नहीं, ठीक है, ये फिल्म अच्छी से बने और अच्छा चले इसके लिए मैं अपने भतीजे को बहुत बधाई देता हूँ कि जो आगे भी ऐसे काम करते रहे। रेडी सर, आइए प्लीज आइए, आप मेन हो रेडी। सबसे पहले तो जानना चाहिए, 2000 शॉट है नाज टीम का, कितने क्या देना चाहेंगे? देखिए, सबसे पहले बात तो कहूँ कि फिल्म का टाइटल है लास्ट डील, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इसकी इतनी सारी डील हो और ये फिल्म बहुत बड़ी हिट हो, क्योंकि सब नए लोग हैं इसमें और हमारे डायरेक्टर साहब, इन्होंने बहुत मेहनत की इसमें। पुनीत जी के लड़के सिद्धांत, पुनीत जी ने बहुत मेहनत की है, तो ऑल द बेस्ट। ओके, ये मूवी में एक स्पेशल सॉन्ग भी है सिद्धांत के लिए, क्या आपको पता चल गया? अनाउंस किया है उन्होंने। अच्छा, स्पेशल सॉन्ग, स्पेशल सॉन्ग, और शायद तक आप ही कोरियोग्राफ। देखिए हाँ, मेरे से जो योगदान होगा इस फिल्म के लिए मैं करूँगा, क्योंकि इसमें एक तो पुनीत जी है, फिर मेरे साथ ईपी थे, रवि सिंह वो भी इसमें प्रोड्यूसर भी, एक वन ऑफ द प्रोड्यूसर है, तो मैं जो मेरे से हो सके मैं पूरा योगदान करूँगा इस फिल्म के लिए। एक्चुअली ही हैज बीन, वी आर फीलिंग सो ग्रेटफुल टू हिम कि मतलब मास्टर जी ने एकदम बोला कि नहीं, आपकी फिल्म के लिए गाना एक करेंगे, एंड आई रियली थैंक यू सो मच, इट इज़ ए। ओके, मास्टर जी, उन्होंने सिद्धांत ने कभी परफॉर्म नहीं किया, ये फर्स्ट सॉन्ग होगा उनका करियर में। मैं सिद्धांत को आज मिला हूँ फर्स्ट टाइम, लेकिन देखने से ऐसा लगता है, बहुत सुना है कि इज़ वेरी गुड एक्टर, थिएटर किया हुआ, अच्छा डांसर है, तो जब मौका मिलेगा, उनके कंधे पे ज़्यादा जिम्मेदारी है, वो जानते हैं, और पुनीत जी इतने सालों के तजुर्बेदार है, वो कुछ ना कुछ तो बेटे के लिए करेंगे। और हमारे लिए नया आर्टिस्ट बहुत ज़रूरी है, नए आर्टिस्ट आएंगे, उभरते कलाकार आएंगे, नए स्टार बनेंगे, तो हमारी इंडस्ट्री बहुत आगे जाएगी। थैंक यू।
ओके। सर, इसके अलावा पाकिस्तान में इंडियन